Hello YouTube, Assalamu alaikum. This is Anul Abedin and you're watching my YouTube channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ सुजुकी मेहरान और ये 2011 मॉडल है और ये पंजाब की अपना रोज़गार स्कीम वाली गाड़ी है उस हवाले से भी, और इस गाड़ी की स्पेसिफिकेशंस और उसके अलावा डायमेंशंस वगैरह के बारे में भी आपको हम बताएंगे। सबसे पहले इस गाड़ी के फीचर्स की बात करते हैं। इसके फ्रंट पर हैलोजन बल्ब प्रोवाइडेड हैं और इसके साथ ही पार्किंग लाइट्स आपको हैलोजन में मिलती हैं। आफ्टर मार्केट एलईडी इंस्टॉल्ड हैं और इस गाड़ी के टर्न सिग्नल भी हैलोजन बल्ब में आते हैं। फॉग लैंप्स इस गाड़ी में नहीं आते। फ्रंट पर आपको ग्रिल में सुजुकी का लोगो मिलेगा। इसकी फ्रंट ग्रिल आपको बिल्कुल ब्लैक में मिलेगी। फ्रंट हेडलैम्प, इसका फ्रंट बम्पर बिल्कुल ब्लैक में रखा गया है। साइड पर आपको हैलोजन बल्ब में टर्न सिग्नल मिल जाते हैं और इस गाड़ी के साइड मिरर्स आपको ब्लैक प्लास्टिक में मिलते हैं और साथ ही साथ आपको डोर हैंडल्स भी ब्लैक प्लास्टिक में मिलते हैं। इसके टायर साइज़ की अगर बात करें तो इसका टायर साइज़ 145/70 है और 12 इंच रिम इसमें इंस्टॉल्ड होते हैं। इस गाड़ी में अलॉय रिम का ऑप्शन आपको नहीं मिलता। बैक साइड की अगर बात करें तो बैक पर आपको इसका टर्न सिग्नल हैलोजन बल्ब में मिलता है। साथ ही साथ आपको ब्रेक लाइट और रिवर्स सिग्नल भी हैलोजन बल्ब में मिल जाता है। रियर बम्पर पर आपको रिफ्लेक्टर्स की ऑप्शन नहीं दी गई। बैक पर साइलेंसर मौजूद है। अभी आप इस गाड़ी की मेरे हाथ में देख सकते हैं जो कि सिंपल ब्लैक प्लास्टिक में है और इसके ऊपर आपको सुजुकी लिखा मिल जाएगा। तो चलिए गाड़ी को अनलॉक करते हैं। ड्राइवर डोर की अगर बात की जाए तो सिंपल प्लास्टिक में डोर हैंडल आपको मिल जाएगा। डोर लैच आपको सिंपल प्लास्टिक में मिलता है और साथ ही साथ आपको इसमें मैनुअल कंट्रोल्ड मिरर मिलते हैं जो कि इलेक्ट्रॉनिक नहीं है। और अगर इसके स्टीयरिंग व्हील की बात करें तो इसमें 2 स्पोक स्टीयरिंग व्हील दिया गया है जो कि प्लास्टिक में है। उसके ऊपर आपको सिर्फ हॉर्न की ऑप्शन मिलती है और साथ ही साथ सुजुकी लिखा आपको मिल जाएगा। स्टीयरिंग व्हील की राइट साइड पर आपको हेडलाइट कंट्रोल बटन मिलता है और इसकी लेफ़्ट साइड पर आपको इसका वाइपर कंट्रोल स्विच मिल जाता है। इस गाड़ी के स्टीयरिंग व्हील में एडजस्टमेंट की ऑप्शंस आपको नहीं दी जाती। और इसके हैज़र्ड लाइट स्विच की अगर बात की जाए तो ये आपको यहाँ पर मिलता है। स्टीयरिंग व्हील की लेफ़्ट साइड पर आपको एसी को ऑन एंड ऑफ करने का बटन मिलता है। साथ ही साथ आपको इसका फ़ैन अप एंड डाउन करने का बटन मिलता है और यहाँ पर इसकी एयर डिस्ट्रीब्यूशन की स्विचेस हैं और इसके साथ ही आपको गाड़ी के एयर वेंट्स मिलते हैं जो कि सिंपल ब्लैक प्लास्टिक में दिए गए हैं। मज़ीद इस तरफ डैशबोर्ड को सिंपल रखा गया है। पैसेंजर डोर पर भी आपको ड्राइवर डोर की तरह बिल्कुल प्लास्टिक में ऑप्शंस मिलेंगी और ग्लव बॉक्स इसका यहाँ पर आपको मिल जाता है। इसके साथ ही आपको इस गाड़ी में पावर आउटलेट भी मिल जाता है 12 वोल्ट का। यह रहा इस गाड़ी का गियर लीवर और ये मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ आता है। 4 गियर्स इस गाड़ी में होते हैं, 5वां रिवर्स होता है। मैनुअल पार्किंग ब्रेक है इसमें। इसकी सीट्स आपको सिंपल फैब्रिक में मिलती हैं। ये जो इन पर लेदराइट की कोटिंग की गई है, लेदराइट की कवरिंग की गई है, ये आफ्टर मार्केट है। ये आपको सुजुकी कंपनी की जानिब से नहीं मिलती। पर आपको सनशेड्स मिलते हैं, सनवाइजर्स मिल जाते हैं, यहाँ पर कैबिन लाइट मिल जाती है। बैक साइड की अगर बात करें तो इस पर प्लास्टिक में डोर हैंडल, विंडोज़ को अप एंड डाउन करने के लिए मैनुअल कंट्रोल ऑप्शन दिया गया है और उसके साथ ही डोर लैच आपको प्लास्टिक में मिलेगा। सीट पर आपको रियर पैसेंजर्स के लिए हेडरेस्ट नहीं मिलता और क्योंकि ये एक 5 सीटर कार है तो आप इसकी बैक सीट अभी देख सकते हैं। अगर इस गाड़ी के लेग रूम की बात की जाए और साथ ही साथ हेड स्पेस की बात की जाए तो बहुत अच्छी स्पेस तो नहीं है, आप इसको काफ़ी हद तक ठीक समझ सकते हैं, लेकिन ये गाड़ी 2 बंदों के बैठने के लिए ठीक समझी जाती है। यहाँ पर इसका फ्यूल लिड ओपनर मौजूद है। बैक पर आपको सुजुकी लिखा मिल जाएगा बम्पर
ब्लैक कलर में सिंपल प्लास्टिक में मिलता है। हुकूमत पंजाब की जानिब से पंजाब में टैक्सी के लिए मुहैया की गई थी, इसलिए इसके कलर की अगर बात करें तो ब्लैक और इसका छत जो है वो आपको येलो कलर में मिलता है। ये आपको इस गाड़ी की हेडलाइट्स ऑन करके दिखाते हैं। तो चलिए आपको इस गाड़ी को स्टार्ट करके दिखाते हैं। तो गाड़ी अभी स्टार्ट हो चुकी है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की अगर इसमें बात की जाए तो आपको सिर्फ मीटर मिलता है और उसके बीच में आपको गाड़ी के माइलेज मिल जाएंगे। इसकी स्पीड 140 किलोमीटर तक लिमिट की गई है और मज़ीद राइट साइड पर आपको इसका फ्यूल गैज मिलता है और उसके साथ ही आपको इंजन हीट का ऑप्शन मिलता है। ओके गाइस, तो इसी के साथ हमारा सुजुकी मेहरान का रिव्यू कंप्लीट होता है और मुझे इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होती है नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और साथ ही साथ अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।